अच्छा मेरे भाई, मैं ना आपको मुंदरी आपको भेड़ें आपको दिखाने लगा हूँ। आप मुंदरी भेड़ों के रेट चेक करने को यार। देखना आजकल ना कुर्बानी का सीज़न जा रहा है, और कुर्बानी के सीज़न जो जा रहे हैं ना, कम अज़ कम यार इनका रेट तो चेक करना चाहिए। भेड़ों के रेट क्या हैं, भेड़ें महंगी हैं या सस्ती हैं, इनकी क्या रूटीन है, भेड़ें कब ख़रीदनी चाहिए, इनका कब फ़ायदा होता है, और गोट फार्मिंग इनके कब करनी चाहिए जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा हो सके, कौन सा, और गोट फार्मिंग में कौन से जानवर डालना चाहिए जो आपको फ़ायदा दे सकते हैं। वीडियो आप मुकम्मल देखें मेरे दोस्त। देखें ये मेरे जानवर नहीं है, मैं इंशाल्लाह अपनी ईमानदारी से वीडियो बनाऊंगा, आपको सीधी बात करूंगा। लेना देना नसीब मुकद्दर की बात है, इंसाफ खुद करना होगा। जो आपका दिल करे आप उसी तरह करें। और देखें ये भेड़ें मैं आपको जो दिखा रहा हूँ ना, सबसे पहले मैं अपने दोस्तों को भाइयों को गुजारिश करता हूँ मेरे भाई, अगर गोट फार्मिंग करनी है ना, गोट फार्मिंग के लिए आपको इसी तरह की भेड़ें चाहिए होती हैं। बहुत लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं, उसका नकड़ा ऊपर करें यार, और बहुत लोग ऐसे होते हैं मेरे भाई जो कहते हैं यार हमें भेड़ जो है ना बड़ी चाहिए और हैवी क्वालिटी की चाहिए। यार हैवी क्वालिटी का बड़ी भेड़ वो लेता है जो शौक का तौर एक या दो लेते हैं। अगर जो गोट फार्मिंग करता है, गोट फार्मिंग के लिए नॉर्मल भेड़ें चाहिए होती हैं, लेकिन ब्रीडर हैवी क्वालिटी का चाहिए होता है, क्योंकि सारी बात ब्रीडिंग के ऊपर होती है। अगर ब्रीडिंग आप अच्छी करवाएंगे ना, आगे नस्ल अच्छी होगी। और ये भेड़ें आपके सामने, आपको ये भेड़ें आपको इंशाल्लाह अच्छी भेड़ें अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखा रहा हूँ। आप दोस्त तरफ वीडियो मुकम्मल देखें, इंशाल्लाह सारी तफसील डिटेल मैं आपको बताता हूँ। और ये कितना टाइम की पुराना टाइम भाई से पूछता हूँ, गब्बान है, खाली हैं, क्या सूरत हाल है, इंशाल्लाह पूरी डिटेल इंशाल्लाह मैं मालिक से पूछ के इंशाल्लाह आपको बताता हूँ। आपने वीडियो मुकम्मल देखें और मुँह से क्या है, पुराना टाइम खाली हैं और उनकी डिमांड क्या कर रहे हैं मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि इनके कस्टमर वगैरह लग रहे हैं। बाकी मेरे भाई मालिक से ना रेट वगैरह भी इनका कंफर्म करते हैं, इनकी क्या डिमांड करते हैं मेरे भाई। आप को मैं ये मेरे भाई आप ये देखें, आपको जो मंडी आपको बेहतर लगती है ना, आप उसी मंडी पे आप आके ना इंशाल्लाह आपको मुनासिब रेट में इंशाल्लाह जानवर लेके दूँगा। क्योंकि मेरा कहने का मतलब ये है, जो इतना दूर से मेहमान आते हैं ना, मैं ये चाहता हूँ मेरे भाई मैं ना आप दोस्तों को गाँव के लोगों से जानवर लेके दूँ, क्योंकि व्यापारी से ना लेके दूँ, क्योंकि गाँव के लोगों से जानवर जो है ना व्यापारे का मुनासिब मिलता है और लाटे के हिसाब से जानवर वारे का मिलता है। अच्छा इनकी कीमत लेते हैं, क्या डिमांड करते हैं यार भैया ने? अच्छा ये बताएं मंडी कहाँ की आज? को छुट्टा दिन कौन सा है? जुमेरात का दिन है मेरे भाई। आज को छुट्टा मंडी लगी हुई है, गाँव की मंडी है। क्या डिमांड कर रहे हैं? देना कितने के है? 24,000 की। 24,000 इनकी डिमांड कर रहा है। कितने सुबह में है? पहला और दूसरा सुबह। अच्छा पहला दूसरा सुबह में बता रहे हैं। मुँह से क्या है? दो दांत हैं, 2-4 दांत हैं। अच्छा कितने सुबह में ये? पहला दूसरा कितना चमक गब्बन है? 3 तो 3.5 महीने की पुराना गब्बन बता रहे हैं। आपके सामने मालिक से पूछ के आगे आपको बता रहा हूँ। और बाकी ये भी माशाल्लाह भेड़ें, ये भी 3 माशाल्लाह ये भी भेड़ें आपके सामने मेरे दोस्त खड़ी हुई है। ये भी भेड़ें आपने चेक कर रही होगी। वीडियो मुकम्मल देखें, मुख्तलिफ आपको भेड़ें दिखाऊंगा, मुख्तलिफ आपको रेट अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह मिलेंगे। लेकिन इंशाल्लाह जो रेट आपको मिलेंगे आपकी सोच से इंशाल्लाह ज़्यादा आपको मुनासिब मिलेंगे। अगर आना चाहते हैं मेरे भाई, आपकी अच्छी बात है, खुद आ जाएँ, देखभाल के चीज़ लेके जाएँ, इसमें इंशाल्लाह आपको फ़ायदा मिलेगा। और कार्गो लेना चाहते हैं कार्गो भी हो जाएगी, ज़्यादा बेहतर ये खुद आके आपने मुनासिब चीज़ में लेके जाएँ। लेकिन गोट फार्मिंग करें, आपको इंशाल्लाह मेरे भाई पता चलेगा गोट फार्मिंग में कितना फ़ायदा है। आप ऐसा करें, आप गोट फार्मिंग करें ना मेरे भाई, आप इनके जिनके जो मेल होंगे ना वो आप कुर्बानी के लिए तैयार करके सेल करते रहें, जो फीमेल होंगे ना वो आप फार्म में बढ़ाते जाएं। ऐसा अल्हम्दुलिल्लाह कारोबार में फ़ायदा होता है, हर बंदा ही ऐसा ही करता है। आप दोस्त भी ऐसा करें। भजन क्या डिमांड करें 3 भेड़ों की? 27,000 ये बता रहे। फाइनल कितने के हैं? 26,000 की, मतलब एक भेड़ क्या बता रहे डिमांड। और गब्बाने खाली हैं? कौन सी खाली है? अच्छा ये वाली बता रहे हैं अकेली जो खड़ी है ना, ये वाली खाली है, ये वाली 2 पुराना टाइम। कितना टाइम की गब्बन है? 4-3 महीने। कौन सी 4 महीने की गब्बन है? अच्छा ये वाली 3 महीने की है, वो वाली 4 महीने की। कितने सुबह में है? पहला दूसरा सुबह। मुँह से क्या है? 2 दांत 4 दांत भेड़ें बता रहे हैं। अगर गोट फार्मिंग करें, इसी तरह की भेड़ें रखें मेरे पे, ऐसी भेड़ें में इंशाल्लाह मेरे पे आपको फ़ायदा मिलेगा। 2 भेड़ें ये भी खड़ी हैं। इन भेड़ों की दोनों की कीमत लेते हैं, इनकी क्या कीमत करते हैं दोनों की। और ये भी माशाल्लाह लाख की भेड़ें अल्हम्दुलिल्लाह आ रही हैं। और ये चीज़ें मेरे भी देखें, आपको ना यहाँ के
ओरिजिनल रेट आपको पूछ के आपको बता रहा हूँ, ओरिजिनल रेट आपको क्या मिलते हैं। बहुत लोग होता है जो आपको ओरिजिनल रेट आपको नहीं बता सकते, मेरे भी मालिक से बात नहीं करवा सकते, मालिक तक नहीं पहुँचा सकते, खुद ही अपना बंदा वो आगे खड़ा कर लेता है। भले वो ये कहते हैं यार ओरिजिनल रेट का और किसी और बंदे को ना पता ना चले, परदेसी को पता ना चले। मैं ये चाहता हूँ ओरिजिनल रेट आपको बताऊँ, ओरिजिनल रेट आप हमसे निकलें, ओरिजिनल रेट का आपको पता चलना चाहिए यहाँ के ओरिजिनल रेट क्या चल रहे हैं, भेड़े महंगे या सस्ते। मैं ये चीज़ें मेरे भी मैं कम फार्म करना चाहता हूँ। ये 2 भेड़े इनकी कीमत लेते हैं, इनकी क्या डिमांड करते हैं मालिक? यार क्या डिमांड कर रहे हैं जोड़ी का? और कस्टमर उसके आगे ना उनसे तो मैं बात करने लगा, इनकी कीमत वगैरह लेते हैं। और मेरे भाई आप गोट फार्मिंग करने जाते हैं ना, आप अभी से खरीदारी करें। अगर आपके पास ज़मीन रकबा है, आपके पास पहले की और जो गोट फार्मिंग है ना, आप इनमें छोड़ दें, क्योंकि भेड़े आम जो ग़िज़ा पे पलते हैं, इनको आपने चरांत पर रखना होगा। जो भेड़ें होती हैं मेरे भाई ये इनका ज़्यादा मोटापा नहीं होता, ये नॉर्मल होती हैं। ज़्यादा मोटापे वाला जो फीमेल होगी ना, बकरी हो या भेड़ ना, उनके ऊपर चर्बी चढ़ी होती है और फिर बच्चे नहीं दे सकती। और इनकी कीमत वगैरह लेते हैं, इनकी क्या डिमांड कर रहे हैं दोनों के मुंह से क्या है? यार क्या डिमांड कर रहे हैं इन दोनों के? देने कितने के हैं? 45,000 की दोनों। और आपके सामने बता रहे हैं, मालिक खुद बता रहे 45,000। जो मुंह से बता रहे हैं इसमें मज़ीद भी ये कमी पेशी कर सकता है। मुंह से क्या है? 4 दांत है। कितने सूए में? पहले सूए में बता रहे हैं। ये मालिक जो कह रहे हैं ना उसके मुताबिक मैं आपको बता रहा हूँ। डिमांड क्या कर रहे हैं? फाइनल बता, फाइनल जिसमें पैसे कम पेशी जी 40,000 की। 40,000 की ये दोनों भेड़ें आपके सामने मिले। कितना टाइम गब्बन है? 4 महीने की गब्बन है। और डिमांड भी आपके सामने मालिक ने बता दिया। अच्छा, उससे अलावा मैं आपको और भी भेड़ें मैं आपको दिखाता हूँ। ये भी माशाल्लाह लाट आपके सामने मेरे भी दोस्त खड़ी हुई है। यहाँ पे लाटें अल्हम्दुलिल्लाह आई हुई हैं और एक के 2 भी आई हुई हैं। आपको जो ज़्यादा रेट आपको मुनासिब मिलेगा ना, वो किससे मिलेगा? गाँव के लोगों से। हम भी ऐसा करते हैं मेरे भी। देखें किसी और की चीज़ है जो इतना दूर से आदमी आता है, भरोसा इतबार कर कहते हैं ना, हमारी सिर्फ यही ख्वाहिश होती है, हमारी यही हम कोशिश करते हैं हम भाइयों को गाँव के लोगों से जानवर लेके दें, क्योंकि मुनासिब जानवर लेके दें, क्योंकि उनको फ़ायदा मिलना चाहिए। उनकी सोच से ज़्यादा सस्ता मिलना चाहिए। उनके अपने शहर पे जानवर यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह हम जानवर उनको सस्ता दे सकें। बाकी इनकी कीमत जब माशाल्लाह जो देखें भाई के पास खड़ी है, छोटे बच्चे के पास लाट खड़ी है। लाट की कीमत लेंगे 7। लाट की कीमत क्या बताता है? आज आपको पता चल गया होगा मंडी महंगी जा रही है या सस्ती जा रही है। कितनी भेड़ें हैं? 7 भेड़ें हैं। बच्चों वाले गब्बन हैं? बच्चे कौन से हैं? ये वाला बच्चा है किसका है? और ये इस भेड़ का बच्चा है ये। और ये मेल है और फीमेल है? मेल है। और ये वाली फीमेल किसके साथ है? ये दोनों उसी के हैं। दोनों बच्चे इस भेड़ के हैं, आप देख लेना मेरे भाई। अच्छा, इनकी क्या डिमांड करें सारों के? देने कितने की है? हाँ जी, फाइनल बताएं, फाइनल मुनासिब कीमत बताएं। 37,000 की। 37,000 आपके सामने मेरे भी मालिक बता रहे। बाकी हाँ जी, बच्चों वाले भी 7। ये भी 2 बच्चों, एक भेड़ बच्चों वाली 2 बच्चे हैं, एक फ़ीमेल एक मेल बता रहे हैं। और आप इनकी खूबसूरती भी चेक कर लें। और कितने सूए में है? दूसरे सूए में है। अच्छा ठीक है, आपके सामने छोटा बच्चा बता रहा है। और 37,000 के हिसाब से देंगे। ये मज़ीद भी इंशाल्लाह ये बंदा कमी पेशी और भी कर सकता है। नंबर मौजूद है, आप इन नंबर पर कॉल व्हाट्सअप करके ना इंशाल्लाह आप आके ना यहाँ का विजिट कर दें। ये मंडी के ओरिजिनल रेट मेरे भी आपको बता रहा हूँ। ये आपको रेट जो मिल रहे हैं फेक नहीं है, ओरिजिनल रेट है। अगर इससे मुनासिब भेड़ें भी आपको मिल जाएंगी। क्यों ये रेट मांग रहे हैं, इससे मुनासिब मैं आपको जानवर लेके दे सकता हूँ। लेकिन 300 रुपये जो मैं आपको फ़ी भेड़ का लूँगा, फ़ी जानवर का लूँगा, लेकिन इंशाल्लाह मैं आपको फ़ायदा भी दूँगा।